Good afternoon, students. Today we are going to discuss on the modal verbs. Modal verbs, this topic I am taking from your textbook. So from your verb book, it has been taken from the 18th chapter of your workbook. And the topic's name is modal verbs, presented by Srimati Renuka Sheher, myself. First of all, we are going to discuss on the definition of modal verbs. What are modal verbs? Modal verbs are used to express ability, possibility, approval, request, necessity, compulsion, and permission. We are going to discuss on modal verbs, in which we are looking what are modal verbs. Modal verbs are used to express ability, possibility, approval, request, necessity, compulsion, and permission. So students, we can see some modal verbs are, there are 13 or 14 modal verbs, but today we are discussing on some important modal verbs, which are can, may, would, should, could, might, must, and ought to. Some modal verbs are can, may, would, should, could, might, must, and ought to. Students, there are 13 or 14 modal verbs in your English language, in which some are important modal verbs, which is used only for modal verbs, and will, shall are such modal verbs which functioning like an auxiliary verbs also. But these are some modal verbs which function only as a modal verbs. Now we will see how do we use modals. How do we use modal? Modals take up the same place as other helping verbs. Students, modal verbs ka sthan auxiliary verbs ki tarah hi hota hai. Bas ye modal verbs ka jab hum use karte hain to inka place wahi rehta hai jo auxiliary verbs ka ya helping verbs ki place hai. Structure, look at the structure of modal verbs. Where is the place of modal verbs? अब हम वो स्ट्रक्चर में देखेंगे. सब्जेक्ट प्लस मॉडल प्लस मेन वर्ब. सब्जेक्ट प्लस मॉडल प्लस मेन वर्ब. मॉडल के स्थान पर अपन या सब मॉडल के स्थान पर अपन इन वर्ब्स को रखने पर मॉडल्स को रखने पर अपन स्ट्रक्चरली सेंटेंस फ्रेम कर सकते हैं. फर्स्ट सेंटेंस इज सोनू कैन स्विम एंड व्हाट इज सब्जेक्ट हियर. सोनू इज सब्जेक्ट. मॉडल इज ऑक्सिलरी वर्ब कैन. वी आर यूजिंग कैन हियर. एंड मेन वर्ब इज स्विम. लुक एट द नेक्स्ट सेंटेंस. वी must study.
वी आर अगेन यूजिंग नेक्स्ट मॉडल वर्ब मस्ट, वी मस्ट स्टडी एंड नेक्स्ट सेंटेंस इज इट मे रेन. स्टूडेंट्स यू आर लुकिंग हियर दैट ऑल दीज मॉडल वर्ब्स हैज बीन यूज्ड इन प्लेस ऑफ ऑक्सिलरी वर्ब्स और हेल्पिंग वर्ब. ये हेल्पिंग वर्ब के स्थान पर यूज की गई है. सो इससे शो ऑफ हो जाता है कि वी कैन यूज मॉडल वर्ब्स इन द प्लेस ऑफ हेल्पिंग वर्ब्स. डिफरेंस बिटवीन मॉडल्स एंड अदर हेल्पिंग वर्ब्स. डिफरेंस बिटवीन मॉडल्स एंड अदर हेल्पिंग वर्ब्स. नाउ स्टूडेंट्स वी विल सी कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मॉडल्स एंड अदर हेल्पिंग वर्ब्स. अदर हेल्पिंग वर्ब्स चेंज विथ नंबर एंड पर्सन. अदर हेल्पिंग वर्ब्स जब हम यूज करते हैं तो वो नंबर्स और पर्सन चेंज कर देती है. सपोज इफ यू आर वी आर यूजिंग एम हेल्पिंग वर्ब सो इट शोज दैट द पर्सन इज सिंगुलर. वी आर यूजिंग द पर्सन सिंगुलर आई. इन दिस वे द नेक्स्ट सेंटेंस दे आर going to school. Here we are using our helping verb and our helping verb shows that the person is plural in number. They. We all know that they are used for plural. In this sequence we see third sentence. He is going to school. He is going to school. In this sentence, we are using is helping verb, which show that the subject which we are taking here is singular in number. He is used for singular person. So, am, are. Is these helping verb shows numbers and person in the sentence. In place of modal verbs, do not change with number and person. Modal verbs जो हम use करते हैं तो sentence में number और person change नहीं कर सकते. Suppose if we are looking this sentence, if we look this sentence, we will see I must study hard. I must study hard. So can you tell me must kya person show kar raha hai ki I singular hai ya plural? Nahi, it is not so. Whereas M was showing plural number M, singular ke liye hi use kiya jata hai. Whereas must हम we के साथ भी use कर सकते हैं और singular और plural सभी के साथ use कर सकते हैं. So it does not change number or person. In this sequence, next sentence we see they must study hard. Here you are seeing that must has been used with they प्रोनाउन ऑल्सो. दे प्रोनाउन के साथ भी हमने मस्ट यूज किया है. सो इट शोज दैट मॉडल डू नॉट चेंज विथ नंबर एंड पर्सन. नेक्स्ट सेंटेंस ही मस्ट स्टडी हार्ड. ही मस्ट स्टडी हार्ड. सो यू वी कैन यूज मस्ट मॉडल विथ ही ऑल्सो. And he is plural. He use for showing singular number. In the next slide, we are discussing some characteristics
ऑफ मॉडल्स दे कैन हैव मोर देन वन मीनिंग डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन. दे कैन हैव मोर देन वन मीनिंग डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन. मॉडल्स के एक से ज्यादा मीनिंग्स भी हो सकते हैं. इट डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन. सिचुएशन पे डिपेंड करता है. सपोज कैन को हम डिटर्मिनेशन के लिए भी यूज कर सकते हैं, कैन को परमिशन के लिए भी. तो इट शोज दैट दे कैन हैव मोर देन वन मीनिंग डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन. सेकेंड इज दे डोंट कंबाइन विथ अदर हेल्पिंग वर्ब्स. दे डोंट कंबाइंड विथ अदर हेल्पिंग वर्ब्स. सेकेंड थिंग इज ये है कि वी कैन नॉट यूज हेल्पिंग वर्ब और मॉडल वर्ब्स टूगेदर. यदि हमने हेल्पिंग वर्ब यूज किया है तो वी कैन नॉट यूज मॉडल वर्ब देयर. एंड इफ वी आर यूजिंग मॉडल वर्ब सो वी कैन नॉट यूज हेल्पिंग वर्ब देयर. यदि हमने इज एम आर लगा रहे हैं तो कैन कोड उसके साथ में नहीं लग सकता. अंडरस्टैंड? सो आपके एग्जामिनेशन में यदि इस टाइप सेंटेंस आते हैं तो यू हैव टू यूज मॉडल वर्ब्स, अदरवाइज ऑक्सिलरी वर्ब्स. यू कैन नॉट यूज बोथ. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मॉडल्स. देयर इज नो एस इन सिंगुलर. मॉडल्स में एस नहीं लगता है. जैसे कैंस, वी कैन नॉट राइट कैंस, वुड्स. अंडरस्टैंड? मॉडल वर्ब्स डोंट हैव ऑल द टेंसेस. मॉडल वर्ब्स सभी टेंस में यूज नहीं होते हैं. मॉडल वर्ब्स डू नॉट हैव इन्फिनिट और इंग फॉर्म. वी कैन नॉट एड इंग फॉर्म इन द मॉडल. Such as we cannot write canning, wooding. We cannot write this type of models. We will use them as it is. Next, different models, meaning and uses. Different models, meaning and usage. सिंगल कॉन्सेप्ट मॉडल. दे हैव वन मीनिंग. सिंगल कॉन्सेप्ट मॉडल. दे हैव वन मीनिंग. सपोज इफ वी आर यूजिंग यूज्ड टू सो इट हैज ओनली वन मीनिंग. एंड इफ वी आर यूजिंग कैन सो इट मे बी सम अदर मीनिंग. Suppose it can be used for permission and it can be used for determination also. So they have two or more meaning. Multi concept model. They have two or more meaning. कुछ models के दो से ज्यादा meanings भी निकलते हैं. Next, model in past. Some models is used for past also. Suppose example could. Could model be used for past and used to also one other model which we used for past things, for past event. They are used to express situation in the past. I am giving you one example. Could and second model used to be used for द इवेंट्स ऑफ पास्ट. पास्ट के लिए, इवेंट्स के लिए हम कुड और यूज टू मॉडल यूज करते हैं. सो थर्ड टाइप इज मॉडल्स इन पास्ट. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस ऑन सम मॉडल्स. फर्स्ट इज कैन. द यूज ऑफ फर्स्ट एबिलिटी. वी यूज कैन मॉडल for the sentences of ability,
फॉर फ्रेमिंग द सेंटेंस ऑफ एबिलिटी. वी कैन स्पीक इंग्लिश. वी कैन स्पीक इंग्लिश. इट मीन्स द सेंटेंस इज शोइंग दैट यू हैव द एबिलिटी टू स्पीक इंग्लिश. सो वी कैन यूज कैन फॉर एबिलिटी. द सेकेंड यूज ऑफ कैन मॉडल इज कैजुअल परमिशन. द सेकेंड यूज ऑफ कैन मॉडल इज कैजुअल परमिशन. कैन आई टेक योर पेन स्टूडेंट. इफ यू विल टॉक टू ईच अदर सो यू कैन यूज कैन. आप कैन यूज कर सकते हो इफ यू आर फ्रेंड्स. एंड इफ यू आर टॉकिंग टू ईच अदर सो यू मे यूज कैन. एंड इफ यू आर टॉकिंग टू योर एल्डर्स एंड योर ऑफिसर एंड योर टीचर एटसेट्रा सो यू विल हैव टू यूज मे. दिस इज द डिफरेंस बिटवीन कैन एंड मे. बट हियर आई एम टॉकिंग आई एम टेलिंग यू दैट इफ यू हैव टू यू वॉन्ट टू टॉक टू योर फ्रेंड्स एंड सो यू विल हैव टू यूज कैन मॉडल हियर. कैन आई टेक योर पेन. नेक्स्ट इज मे. वी आर टेकिंग नेक्स्ट मॉडल विच इज मे. मे इज यूज फॉर पोलाइट परमिशन. द फर्स्ट यूज ऑफ मॉडल मे इज पोलाइट परमिशन. यू एवरीबडी नोज इट. इफ यू आर टेकिंग परमिशन टू योर टीचर एटसेट्रा सो यू विल हैव टू यूज मे. सर मे आई कम इन. इट मीन्स यू आर गिविंग रिस्पेक्ट टू योर एल्डर्स और योर सबॉर्डिनेट. सो यू विल यूज सर मे आई कम इन. नेक्स्ट इज मोर पॉसिबिलिटी. द सेकेंड यूज ऑफ मॉडल मे इज मोर पॉसिबिलिटी. स्टूडेंट्स दीज मॉडल्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. सो यू शुड ऑल नोट डाउन ऑल दीज मॉडल्स इन योर नोटबुक्स. इट ऑलवेज कम्स इन योर एग्जामिनेशन एंड ऑलवेज आस्क्ड इन योर फाइनल एग्जामिनेशन. सो वी आर डिस्कसिंग ऑन मे. द यूज ऑफ मे इज मोर पॉसिबिलिटी. एग्जाम्पल इज वी मे गो टू द पार्टी. वी मे गो टू द पार्टी. इट मीन्स दिस इज मोर पॉसिबिलिटी. इट इज मोर पॉसिबिलिटी दैट वी आर गोइंग टू द पार्टी. मॉडल्स थर्ड इज मे. द थर्ड यूज ऑफ मॉडल मे इज मे यू गेट ग्रेट सक्सेस. May you get great success. It means you may pray for something. You may begging wish for something that may you get great success. The next example of this is may God bless you. May God bless you. The next example of blessing. You may write blessing. Blessing is the next type of next meaning of word. Model may. May you get great success. And the second will be may God bless you. The third is might. We are taking next word might. The use of this word might is less possibility. Less possibility. Example is he might come tomorrow. It means whatever he is saying he might come tomorrow is not sure. It is less possibility that he might come tomorrow. Shayad
वो आ सकता है और नहीं भी, मीन्स लेस पॉसिबिलिटी, वेयर वी विल हैव टू यूज लेस पॉसिबिलिटी, वी विल यूज माइट मॉडल्स ओवर देयर. नेक्स्ट इज, नेक्स्ट वी आर टेकिंग कुड मॉडल. कुड इट ऑल्सो शोज पास्ट एबिलिटी. कुड मॉडल शोज पास्ट एबिलिटी. सपोज इफ वी आर टॉकिंग अबाउट पास्ट इवेंट, सो वी विल यूज कुड मॉडल. आई कुड रन फास्ट वेन आई वॉज यंग. आई कुड रन फास्ट वेन आई वॉज यंग. सो इन दिस सेंटेंस वी आर टॉकिंग अबाउट पास्ट इवेंट, दैट इज वाई वी आर यूजिंग कुड मॉडल. दिस इज द थर्ड टाइप ऑफ द मॉडल इन विच दिस मॉडल इज यूज फॉर शोइंग पास्ट इवेंट्स. द नेक्स्ट यूजेज, द नेक्स्ट यूज ऑफ कुड मॉडल इज रिक्वेस्ट. इट ऑल्सो यूज फॉर योर रिक्वेस्ट ऑल्सो. एग्जाम्पल इज, कुड यू प्लीज हेल्प मी, कुड यू प्लीज हेल्प मी. सो हियर वी आर सीइंग द टू यूजेस ऑफ मॉडल कुड. फर्स्ट इज फॉर पास्ट एबिलिटी एंड द सेकेंड इज फॉर रिक्वेस्ट. If I want to, if I am requesting you to open the window, so I will use could you please open this window. We will use could, because could is used for request also. Could you please open this door, that is so. In this way we may use could model. Now again we are using next model. The name of this model is would. Would is used for offer and approval. Would is used for offer and approval. If you are sitting in the restaurant and you would like to eat something, so you would request to the waiter, would you like to have. If waiter will come to you, so he will say you, would you like to have tea? Would you like to have coffee? And would you like to have some food? So in this type of sentence, we use would model. Would is used for offer and approval. The next model is should. It is used for various things, but most of the sentence it is used in advice and necessity. So should is used for advice and necessity. You should go to the doctor. If anyone is ill, so you will, if you are giving him advice, so you will use should model and you will see him, that you will give him advice that you should go to the doctor, and you will have to use should model. You should go to the doctor. You should get up early in the morning. You should eat an apple in a day. Next is must. In the next model, we are taking must, which is very important model. The use of model is for compulsion. Compulsion, where the things is compulsory for you, you will have to use must
कंपल्शन, मस्ट फॉर कंपल्शन. एग्जाम्पल इज वी मस्ट पे आर टैक्सेस, वी मस्ट पे आर टैक्सेस. इट मीन्स इट इज कंपल्सरी दैट यू विल हैव टू पे योर टैक्सेस. अंडरस्टैंड? We must pay our taxes. I am telling you again that must is used for compulsion. Where is the things is compulsory for you. So we will use must model. Then we are going to discuss on the next model, which is ought to. It's used for formal advice. We ought to obey our elders. We ought to obey our teachers. Understand? In such type of sentence, we use ought to models. Here I am telling you, in place of ought to, you may also use should models also. शुड भी आप इस ऑट टू के स्थान पर आप यूज कर सकते हैं. दोनों का यूज सिमिलर होता है. वी ऑट टू ओबे अवर एल्डर्स. हियर यू मे ऑल्सो यूज वी शुड ओबे अवर एल्डर्स. बट ऑट टू इज यूज फॉर मोरल थिंग्स, मोरल एडवाइस. सपोज आप इस किसी को मोरलिटी की एडवाइस दे रहे हैं, हियर वी यू विल हैव टू यूज ऑट टू मॉडल्स. वी ऑट टू ओबे अवर एल्डर्स. वी ऑट टू ओबे ट्रैफिक सिग्नल्स. वी ऑट टू ओबे द रूल्स ऑफ ट्रैफिक सिग्नल्स एटसेट्रा. हियर इफ यू वांट टू यू ओपन द विंडो, you want the window closed, so what will you use? Could or can? Could you please open this window? Could you please close this window? The next is you want to use the computer, so you will use may I use the computer. And in this cartoon, what is he saying? You want a drink of water. May I go to drink water? Next is you want the door open. So what will you use? Could you please open the door? You want the TV to turn off. So could you please turn off the TV? You want to use the telephone, so you can use can I use the telephone. Here you are formal talking. You want to borrow your friend's book, so in this sentence you are talking to your friend, so you can use can I borrow your book. You want a sandwich, so here you can could you like to eat sandwich, or can you like to eat sandwich? May I, can I eat sandwich? You can use can I eat sandwich, because if you are going to restaurant, so you need not to take permission, so you can use can. Can I take sandwich? Here you will use can. You want your teacher to speak slower. You want your teacher to speak slower. Could you please speak slowly? So here you will use could, because you are requesting to your teacher. You cannot use can here. You will use could. In the next slide, we will see. It is raining, and if
anyone will give you advice, so he will say, take an umbrella with you, it might rain, because might is used for possibility. Take an umbrella. In this picture, the boy is giving an umbrella to the girl and he is giving advice that take an umbrella with you, it might rain. Fill in the blanks with modal verbs and the speech situation as an example. You shouldn't eat so. Here you are giving advice. You shouldn't eat much, eat so much. And in this sentence, I am an astronaut. I, what will you use? I have to wear, I must wear a uniform. Compulsion. Here you will write compulsion. Take your umbrella. It, what we will use here? Might. Take your umbrella. It might rain. So might will come here for possibility. I should get up early on Sunday. Here advice. We are using should for advice. You ought to play football in the street. You should not to play football in the street. Here you are giving him moral advice. Children pay to get in. What will come here? Children do not play to get in. Try to solve all these exercises in your notebooks. Next, I am giving you some exercise. You should try to solve all these exercises. First is, she ride a bicycle, can, may. Next is, I like to travel, would, could. Next is, he work harder, could, should. Next is, you tell the truth, might, must. Here, you wait for me, should, could. Here, I go for lunch, may, might. Here, you to work together, might, ought. It rain today, might, can. Here, I use your pen, might, can. Next is, God bless you, might, may. Now, in again slide, we are going to discuss on formal letter writing. Students, letters, there are 3 or 4 letters comes in your examination. So here we are going to discuss on letter writing, the main points of letter writing, what is letter writing and how can you make, how can you frame a effective letter. Letter writing is an art. The subject matter of letter and skill of writing a letter expresses the ideas and views of writer. Letter writing is an art. The subject matter of letter and skill of writing a letter expresses the ideas and views of writers. Mainly there are 2 type of letter, formal letter and informal letter.
फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस ऑन फॉर्मल लेटर, लेटर विच आर रिटन इन इट आर एप्लीकेशन, ऑफिशियल लेटर एंड बिजनेस लेटर्स. लेटर्स विच आर रिटन इन इट आर एप्लीकेशन, ऑफिशियल लेटर एंड बिजनेस लेटर. स्टूडेंट्स, दीज टाइप ऑफ लेटर्स कम्स इन फॉर्मल लेटर. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस व्हाट इज द पॉइंट ऑफ राइटिंग फॉर्मल लेटर. इज फर्स्ट इज एड्रेस, सेकेंड इज सब्जेक्ट, थर्ड इज सैल्यूटेशन, फोर्थ इज बॉडी ऑफ द लेटर, थर्ड इज कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, नेक्स्ट इज सब्सक्रिप्शन. फर्स्ट इज एड्रेस, सेकेंड इज सब्जेक्ट, थर्ड इज सैल्यूटेशन, फोर्थ इज बॉडी ऑफ द लेटर, फिफ्थ इज कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज एंड नेक्स्ट इज सब्सक्रिप्शन. हियर वी आर गोइंग टू एड्रेस. स्टूडेंट्स, आई एम टेलिंग यू दैट लेटर में जो एड्रेस फर्स्ट ऑफ ऑल अपन को लिखना होता है, उसमें अपन सबसे पहले किसका एड्रेस लिखते हैं. फर्स्ट वी राइट द एड्रेस ऑफ सेंडर एंड देन वी विल राइट द एड्रेस ऑफ सेंडिंग. सबसे पहले यदि मैं इस बात को हिंदी में आप लोगों को एक्सप्लेन कर देना चाहती हूँ कि यदि आपके यदि लेटर में एड्रेस स्टूडेंट्स का खुद का दिया होता है तो हम सबसे पहले उसी एड्रेस को लिखते हैं. सेंडर्स एड्रेस को हम सबसे पहले लिखते हैं, उसके बाद में हमें उस व्यक्ति का एड्रेस लिखना होता है जिसे हम लेटर सेंड कर रहे हैं, भेज रहे हैं. सेंडिंग एड्रेस हम उसके बाद में लिखते हैं. अब सपोज यदि क्वेश्चन में उसने सेंडिंग एड्रेस नहीं दिया है या सेंडर्स एड्रेस नहीं दिया है, सो वी नीड नॉट टू राइट सेंडर्स एड्रेस, लेकिन सेंडिंग एड्रेस हमें लिखना होता है. सपोज इफ यू आर गोइंग टू राइट एन एप्लीकेशन टू योर प्रिंसिपल, सो यू विल हैव टू राइट स्कूल नेम, एड्रेस ऑफ योर स्कूल इन द लेटर और एप्लीकेशन. स्कूल का एड्रेस आपको लिखना ही होता है. यदि आपको खुद का एड्रेस भी उसमें दिया है, सपोज क्वेश्चन में यदि आपको खुद का एड्रेस भी दिया है, तो आपको पहले आप अपना एड्रेस लिखेंगे, उसके बाद में आपको उसका एड्रेस लिखना होगा जिसे आप लेटर दे रहे हैं. अंडरस्टैंड? आई थिंक ये चीज क्लियर हो गई होगी सबको. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस फर्दर. कॉमा एंड फुल स्टॉप वी शुड नॉट राइट वाइल राइटिंग एड्रेस. कॉमा और फुल स्टॉप वी शुड नॉट राइट वाइल राइटिंग एड्रेस. हियर यू आर लुकिंग दैट टू द प्रिंसिपल गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 ग्वालियर. हियर वी शुड नॉट टू पुट कॉमा ओवर हियर. कॉमा लगाने की हमें कोई आवश्यकता यहाँ पे नहीं है, ना ही हम यदि हम फुल स्टॉप नहीं लगाते हैं तो भी हमारे मार्क्स यहाँ नहीं कटेंगे. अंडरस्टैंड? सो इन दिस वे यू विल राइट द एड्रेस ऑफ सेंडिंग. सेंडिंग एड्रेस इस टाइप से लिखेंगे टू द प्रिंसिपल गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 ग्वालियर. नेक्स्ट कम टू ऑन सब्जेक्ट. सब्जेक्ट सब्जेक्ट में मैं आपको बताना चाहूंगी कि वी विल नॉट राइट सब, एस यू बी. कुछ बच्चे सब लिख देते हैं, सिर्फ एस यू बी सब, विच इज एब्सोल्युटली रॉन्ग. इन प्लेस ऑफ वी विल राइट एस यू बी जेई सी टी सब्जेक्ट. आपको फुल वर्ड में सब्जेक्ट लिखना होता है, अदरवाइज योर मार्क्स विल बी रिड्यूस. आपके मार्क्स उसमें कम हो जाएंगे, मार्क्स रिड्यूस होंगे. सो you may understand, you should understand that sub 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 you will have not to use, and in place of sub you will write full word, complete word, subject, such as sub ject subject,
एंड सब्जेक्ट लिखने के बाद में जो ये पंक्चुएशन मार्क्स सी वाले यूज हुआ है कोलन, आपको यही पंक्चुएशन मार्क्स यूज करना है, अदरवाइज कुछ बच्चे यहाँ एरो यूज कर देते हैं विच इज एब्सोल्युटली रॉन्ग. आफ्टर राइटिंग सब्जेक्ट यू विल हैव टू यूज ओनली दिस पंक्चुएशन मार्क्स एंड आफ्टर दिस यू विल राइट सब्जेक्ट एन एप्लीकेशन फॉर ट्रांसफर सर्टिफिकेट. एन एप्लीकेशन फॉर ट्रांसफर सर्टिफिकेट हियर आई एम टेलिंग यू दैट यू विल नॉट राइट टी सी ओवर हियर. आप यहाँ एन एप्लीकेशन फॉर ट्रांसफर सर्टिफिकेट जगह टी सी नहीं लिखेंगे. यदि कैरेक्टर सर्टिफिकेट किया जाती तो सी सी नहीं लिखेंगे. हियर सब्जेक्ट में आप ये शो ऑफ हो जाना चाहिए कि आपका सब्जेक्ट क्या है, आप कौन से टॉपिक पर लेटर राइटिंग कर रहे हैं. सो हियर यू विल राइट एन एप्लीकेशन फॉर ट्रांसफर सर्टिफिकेट, एन एप्लीकेशन फॉर कैरेक्टर सर्टिफिकेट एटसेट्रा. नाउ कम टू ऑन सैल्यूटेशन. हियर इन सैल्यूटेशन वी विल ग्रीटिंग टू द ऑफिसर और एल्डर. हियर इन सैल्यूटेशन में आप सर और रिस्पेक्टेड सर यहां पर लिख सकते हैं. सर ऑल्सो रिस्पेक्टेड वर्ड इन इट सेल्फ. कम टू ऑन फोर्थ द बॉडी ऑफ द लेटर. हियर मैं आपको बताना चाहूंगी इफ यू आर राइटिंग अ कंप्लेनिंग लेटर, यदि आप कंप्लेनिंग लेटर लिख रहे हैं सो यू मे स्टार्ट फ्रॉम आई वुड लाइक टू ड्रॉ योर अटेंशन. इस वर्ड से आप स्टार्ट कर सकते हैं सेंटेंस से आई वुड लाइक टू ड्रॉ योर अटेंशन एंड इन दिस पॉइंट वी विल राइट दैट मैटर और सब्जेक्ट फॉर विच द लेटर इज राइटिंग. बॉडी ऑफ द लेटर में अपन पूरा वही मैटर लिखते हैं जहां जो कि सब्जेक्ट में दिया हुआ है, उस मैटर को अपन इलेबोरेट करते हैं. अंडरस्टैंड वी हैव टू इलेबोरेट दैट मैटर विच वी आर गिविंग इन द सब्जेक्ट. द बॉडी ऑफ द लेटर इज कंप्लीटेड इन वन पैराग्राफ. अंडरस्टैंड बॉडी ऑफ द लेटर शुड नॉट बी टू लॉन्ग. हियर मैं आपको एक बात और एक्सप्लेन कर देना चाहती हूँ कि लेटर राइटिंग में मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, एरर नहीं होना चाहिए. लेटर राइटिंग शुड बी वेरी मच नीट एंड क्लीन बिकॉज हम लेटर सेंडर्स को लिखते हैं तो ये हमारा इम्प्रेशन होता है उस पर. इफ यू वी आर गिविंग बैड इम्प्रेशन ऑन इट सो हाउ विल अदर्स थिंक अबाउट अस. सो वट एवर यू आर राइटिंग इट शुड बी नीट एंड क्लीन. योर हैंड राइटिंग शुड बी परफेक्ट and you should not be mistaken anywhere else. Your spelling should be correct. We can begin body of the letter by adding with due respect, most respectfully, most humbly, I have to submit, I want to state, I wish to state, I have the honor to state. You may start writing a letter from this words with due respect. इन वर्ड्स के साथ आप लेटर राइटिंग बॉडी ऑफ द लेटर स्टार्ट कर सकते हैं. मोस्ट रिस्पेक्टफुली, मोस्ट हम्बली, आई हैव टू सबमिट, आई वॉन्ट टू स्टेट, आई विश टू स्टेट, आई हैव द ऑनर टू स्टेट. नेक्स्ट इज कम्प्लीमेंट्री क्लोज. इन कम्प्लीमेंट्री क्लोज वी गिव थैंकफुल स्टेटमेंट एंड डू रिक्वेस्ट टू आवर ऑफिसर और एल्डर्स फॉर कम्प्लीटिंग आवर वर्क सच एज सो आई रिक्वेस्ट यू टू ग्रांट मी फ्रीशिप, काइंडली टेक नेसेसरी एक्शन, आई शेल feel grateful to you. So these type of sentence of complimentary clause you may use. Now sixth is subscription. In subscription we give last greeting to the officers or elders such as yours obediently,
योर सिंसियरली एटसेट्रा। हियर आई एम टेलिंग, आई एम टेकिंग वन एप्लीकेशन, यू आर मोनिका शर्मा, ए स्टूडेंट ऑफ क्लास 10th गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल बालाघाट। राइट एन एप्लीकेशन टू द प्रिंसिपल फॉर कैरेक्टर सर्टिफिकेट। सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल राइट डेट, एंड हाउ विल यू राइट डेट? 23rd APR April. Suppose if you are, you want to write July, so what will you write? JUL. Only three word, three alphabet of the word of month. Understand? 23rd APR April, then comma, and then 15. You may write 16. Now to the principal, Government Higher Secondary School, Balaghat. After this, after date, you will write address, then subject regarding character certificate. Sir, I have the honor to state that I have to seek admission at the Polytechnic College for which I stand in need of a character certificate. Kindly issue me a character certificate and oblige. Then, thanking you, yours obediently, Monica, class 10th. Here you are looking that we have to follow the modern format in which we have to write only left side. यहाँ पर modern format के according सिर्फ letter में left side पर ही लिखना है. Address हम right side नहीं करेंगे, which will be absolutely wrong. Address और subscription, ये जो subscription है, we have to write only left side. Understand? Here in your examination, two types of letter has been asked, complaining letter and official letter. So if you are writing complaining letter, you will start from here. I would like to draw your attention. Understand? Then you will start body of the letter after this. And if here is written you are Monica Sharma, and in the if in the letter the address of Monica Sharma is given, तो यहाँ पर आप इस address के पहले यहाँ Monica Sharma का address पहले लिखना होता. Understand? यदि यहाँ Monica Sharma का address दिया होता तो आपको सेंडिंग एड्रेस, इस एड्रेस से पहले यहाँ पर मोनिका शर्मा का एड्रेस आपको पहले लिखना होता. चूंकि सिंस द एड्रेस ऑफ मोनिका शर्मा इज नॉट गिवन हियर, सो यू आर राइटिंग द स्कूल्स एड्रेस ओवर हियर. इफ यू हैव एनी क्वेरी यू मे आस्क मी स्टूडेंट्स, आई एम हियर टू हेल्प यू. Try to write an application for character certificate once again. I am telling you once again that there should not be mistaken anywhere else. क्वेश्चन पूछना है। इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू मे आस्क मी.
जी नीमच की गर्ल्स से पूछते हैं। एमपीएस स्कूल नीमच, एमपीएस स्कूल नीमच, आर यू लिसनिंग टू मी? हैव यू अंडरस्टैंड मॉडल? मॉडल्स विच वी हैव ऑलरेडी टॉट यू, कैन यू टेल मी द वन यूज ऑफ कैन? कैन का एक एक यूज आप बताइए। एमपीएस स्कूल नीमच, गर्ल्स ऑफ एमपीएस स्कूल नीमच, आर यू लिसनिंग? एमपीएस स्कूल नीमच, आई एम गिविंग थैंक्स टू मिसेस रसेस हेडमिस्ट्रेस इन महावीरपुरा माई सेल्फ सेल्फ शिवपा शेखर शेखर पवार सीनियर टीचर गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल मालीखेड़ी भोपाल। पेंशन नहीं होगा।